गुड मॉर्निंग किड्स। कल इंग्लिश में हमने स्टार्ट किया था बेटा कलर्स नेम और साउंड्स ऑफ वोवल आई। आज भी हम कलर्स नेम करेंगे। कल मैंने आपको 1 स्पेलिंग करवाई थी रेड की। आज मैं आपको 2nd स्पेलिंग भी स्टार्ट करवाऊंगी ब्लू की। ओके, तो रेड की क्या स्पेलिंग होती है? RED, रेड। RED, रेड। RED, रेड। RED, रेड। RED, रेड। RED, रेड। आज हम करेंगे ब्लू। ब्लू की क्या स्पेलिंग होगी बोलो? सभी देख देख के बोलेंगे। BLUE, ब्लू। BLUE, ब्लू। BLUE, ब्लू। BLUE, ब्लू। BLUE, ब्लू। BLUE, ब्लू। इस तरह से आपने रेड और ब्लू की स्पेलिंग राइट करनी है। और नीचे है साउंड्स ऑफ वोवल आई, तो स्पेलिंग बोल के राइट करेंगे। DID, डिड। DID, डिड। DID, डिड। नेक्स्ट है BID, बिड। BID, बिड। BID, बिड। LID, लिड। LID, लिड। LID, लिड। इस तरह से आपने इंग्लिश का ये पेज कंप्लीट करना है। ओके।